लाल लाल मीठो मीठो ठंडो तरबूज। लाल लाल तीखी मिर्ची। तो क्या हालचाल है मेरे भाइयों का? सब बढ़िया है ना? दोस्तों हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों, सब्सक्राइब कर लेना, ऐसे ही फनी फनी वीडियो आते रहेंगे। ताजो ताजो मीठो मीठो दूध। दोस्तों हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लेना दोस्तों, ऐसे ऐसे फनी वीडियो देखने के लिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।